أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہزاروں لاکھوں کروڑوں درود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صلو علی الحبیب. تو دوستو میں اس وقت استاد حاجی محمد یوسف صاحب آپ کراچی ان کی چھت میں موجود ہوں اور تمام دوستوں کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں. دوستو آج ہم نے آپ کو حاجی صاحب کے پاس ہائی فلائنگ پجن, کابلی کبوتر, گرے باز کبوتر, اونچی اڑان والے کبوتروں, مختلف کبوتروں کا ہم نے آپ کو مختلف نسلوں میں شوق کروایا. میں انتہائی مشکور ہوں حاجی صاحب کا کہ آج حاجی صاحب نے ہمیں خدمت کا موقع دیا. تو آئیے دوستو بلا تاخیر جن کبوتروں کا ہم نے آپ کو اجتماعی طور پہ اور انڈیویژل طور پہ شوق کروایا تھا, اب میں آپ کو ایک ایک جوڑا کر کے ان کبوتروں کا شوق کروانے جا رہا ہوں. تو آئیے حاجی صاحب سے پوچھتے ہیں کہ جو پہلی کابق میں حاجی صاحب ادھر آؤ, اس کابق میں حاجی صاحب دیکھا جی جی, اس کابق میں یہ کون سا جوڑا ہے حاجی صاحب؟ یہ فیروز پوری ہے اور باقی یہ فیروز پوری اور باقی کبوتروں کا جن کا شوق آپ نے پہلے کیا ہے, اب میں آپ کو یہ انڈیویژل طور پر اس ان جوڑوں کا شوق کروا رہا ہوں. یہ استاد حاجی محمد یوسف صاحب کے گھر کے بانکے اور فیروز پوری بریڈ کے کبوتر ہیں, یہ وہ جوڑا آپ کو دکھایا جا رہا ہے. آپ میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, زیادہ سے زیادہ لائک کریں تاکہ حاجی صاحب کے چاہنے والے, ابھی تھوڑی دیر پہلے ہمیں حاجی صاحب کے ایک بڑے دیرینہ دوست استاد حاجی عنایت اللہ ٹمٹم والے وہ دبئی سے ہمیں دیکھ رہے تھے, میں ان کی خدمت میں بھی سلام پیش کرتا ہوں. تو دوستو استاد حاجی محمد یوسف صاحب کے آج تقریباً ان کے جو ہائی فلائنگ پیجن کے کبوتر تھے, کابلی کبوتر آپ جن کو کہتے ہیں, ان کبوتروں کا ہم نے آپ کو شوق کروایا. تو میری تمام دوستوں سے یہ گزارش ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ, یہ خرم شہزاد ہے بوٹا فاروق بھائی ہمیں سعودی عرب سے دیکھ رہے ہیں. بوٹا بھائی آج آپ کو شوق دیکھنے کا مزہ آیا. ملک مبشر صاحب ہیں شیخوپورہ پجن سے, شیخوپورہ سے ہمیں دوست احباب دیکھ رہے ہیں. بوٹا بھائی آپ ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں, حاجی صاحب کا شوق آج آپ کو مزہ آیا دیکھنے کا. تو بوٹا بھائی یہ استاد حاجی محمد یوسف صاحب کے بانکے اور فیروز پوری مکس کبوتر ہیں جن کا, جس جوڑے کا ہیرا آپ کو شوق کروا رہا ہے. یہ عمران گجر صاحب ہیں جی, استاد عنایت اللہ خان, بڑی مہربانی جی. عنایت بھائی آپ ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں. اس طرح شیخ حمزہ بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں, اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے پردیس میں آپ, اور حاجی صاحب کے ساتھ آپ کا ایک بہت پیار اور محبت اور بڑا دیرینہ تعلق ہے, حاجی صاحب بھی آپ کو بڑا یاد کرتے ہیں. یہ سرفراز سیما بھائی جی, یہ غالباً اسپین یا اٹلی سے ہمیں دیکھ رہے ہیں. محسن بلال مستوی, اسی طرح چودھری امجد, فرحان مہر گجرانوالہ سے, استاد چودھری اعجاز, سرفراز سیما بھائی, یہ تمام دوست احباب ہمیں دیکھ رہے ہیں. اور میری تمام دوستوں سے یہ گزارش ہے کہ دوستو آپ میری ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں, لائک بھی کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ دوست احباب جو ہیں وہ ان کبوتروں کا شوق کر سکیں. اور یہ جو کبوتر آپ میری سکرین پہ دیکھ رہے ہیں, یہ استاد حاجی محمد یوسف صاحب کے گھر کے بانکے اور فیروز پوری مکس کبوتروں کا یہ میں آپ کو شوق کروا رہا ہوں. یہ راجہ کاشف علی جی جنجوا, فرحان مہر ماشاء اللہ, اسی طرح فرحان باجوا, اور بہت سارے دوست احباب میرے ساتھ موجود ہیں. تو میری تمام دوستوں سے یہ گزارش ہے دوستو, استاد یاسین
वो भी हमें देख रहे हैं, शेख हमजा भाई, इसी तरह राशिद रजाक साहब, ये तमाम दोस्त अहबाब मुझे देख रहे हैं। और मेरी तमाम दोस्तों से ये गुजारिश है कि दोस्तों आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ये सलीम बलोची। वालेकुम अस्सलाम सलीम भाई, क्या हाल है आपके, आप ठीक हैं? तो ये दोस्तों उस्ताद अजी मोहम्मद यूसुफ साहब के बंक के फिरोजपुरी कबूतरों का, ये मोहम्मद आदिल भाई हैं जी, सैयद फरद शाह साहब, वो भी हमें देख रहे हैं। इसी तरह दोस्तों मैं आपको अगले केज में लेके जा रहा हूँ। भाई साहब किधर हैं? भाई साहब, भाई साहब ये जो कबूतर हैं, ये दोस्तों मैं अब आपको अगले केज में लेके जा रहा हूँ। ये हाजी साहब के ब्रीडर कबूतरों के उन्होंने केज बनाए हुए हैं। हाजी साहब ये कौन से कबूतर हैं जी? हाँ, टेडी कबूतर। ये हाजी साहब ये कौन सी ब्रीड है आपकी? टेडी ब्रीड, टेडी ब्रीड के। ये दोस्तों अब मैं जिस जोड़े का आपको शो करवा रहा हूँ, ये हाजी साहब के टेडी ब्रीडर कबूतर हैं उनके, जिनका शौक आप कर रहे हैं। और मेरी तमाम दोस्तों से ये गुजारिश है कि आप ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को आप शेयर करें। ये उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के घर के टेडी कबूतरों का मैं आपको शौक करवा रहा हूं। हाजी अकील जरगर जी मीरपुर आजाद कश्मीर से माशाल्लाह, वो भी हमें देख रहे हैं। मंसूर जावेद हैं, गुजर बाबा हैं, बहुत सारे दोस्त हैं बाप, रफीक गुजर साहब हैं, मोहम्मद आदल भाई हमें देख रहे थे। तो दोस्तों ये उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के घर के टैडी जो कबूतर हैं उनका मैं आपको शौक करवा रहा हूँ। और मजे की बात यह है दोस्तों, ये बड़ी तादाद में जितने भी कबूतरों का आज हमने आपको शौक करवाया है, बहुत बड़ी स्टफ जो है ये हाजी साहब के पास मौजूद है। आप तमाम दोस्त मेरी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वो इस शौक को देख सकें। ये उस्ताद अली लाहौर से जी, अली भाई क्या हाल है आपके, रिजवान यूनस भाई, मोहम्मद खालिद साहब, उमैर अंजम, इसी तरह नासिर जमाल जी, माशाल्लाह ये कोयटा से तशरीफ लाए थे, हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं हाजी नासिर जमाल मैंगल, मुदस्सर हुसैन, पिजन कसूर, उस्ताद अली लाहौर से, वालेकुम अस्सलाम। अली भाई आपने कबूतरों का शौक कर रहे हैं आप हाजी साहब के, आज मैंने मेरे ख्याल में जितनी भी स्टाफ थी हाजी साहब के पास हाई फ्लाइंग पिजन की, मैंने आपको उनका इंडिविजुअल भी शौक करवाया है इज्तमाही तौर पे, अब मैं आपको हाजी साहब के उन जोड़ों का शौक करवा रहा हूँ। इसी तरह दोस्तों आप अगले केज में चलते हैं। आज साहब इस केज में आप, इसके अंदर ये कास्ती कबूतर है सलेटे कमंगर। ये दोस्तों मैंने पहले आपको इंडिविजुअल और इस तरह इजमाई शो करवाया, ये अब आपको उस जोड़े का, ये खाकी कमंगर कबूतर है उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के, खाकी कमंगर कबूतर जिनका आपको शो करवाया जा रहा है। जो
इस तरह मोहम्मद जमाल भाई हैं जी, अवान खालिद हैं, और बहुत सारे दोस्त जी। माशाल्लाह जी, बहुत बड़ी मेहरबानी जी अली भाई, आपने आज हाजी साहब के कबूतरों का माशाल्लाह आपको मजा आया होगा शौक करने का। ये हाजी साहब के सलेटी कमगर कबूतर, जिनको हम खाकी भी कहते हैं, सलेटी कमगर कबूतरों का शौक मैं आपको करवा रहा हूँ। ये मेरी स्क्रीन पे आप उस जोड़े की मादा देख रहे हैं, और ये साथ ही उसका ये नर है। आप तमाम दोस्त साहब मेरी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग हाजी साहब के शौक को, उनके प्यार करने वाले, जिस तरह के आपने देखा थोड़ी देर पहले उस्ताद हाजी अनायतुल्लाह साहब टमटम वाले जो मशहूर हैं, दुबई से हमें देख रहे थे, उनके साथ भी हाजी साहब का एक बड़ा प्यार, एक बड़ा दरीना तल्लक है। ये दोस्तों हाजी साहब ने कबूतरों को, क्योंकि सर्दी यहाँ इस दफा ज्यादा पड़ी है, तो कबूतरों को इलादा किया गया है। ये अब थोड़ी देर के लिए उन्हें मौका मिला है, तो वो मादा के साथ कबूतर बोल भी रहा है माशाल्लाह। इसी तरह दोस्तों आइए हम आपको अगले खाने में लिए चलते हैं। हाजी साहब ये कौन सी स्टाफ है आपकी? ये कमगर कबूतर। ये कमगर, छापदार कमगर कबूतर दोस्तों, जिनका हमने आपको सबसे पहले शौक करवाया था। ये उस्ताद हाजी बिलाल चीमा भाई जी, ये उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के जो छापदार कमगर कबूतर थे, उनका आपने पहले, मैंने आपको हाजी साहब ने पकड़ कर उन कबूतरों का शौक करवाया, और ये मैं आपको इलादा इलादा अब उन जोड़ों का शौक करवा रहा हूं। ये आदल अली हैं जी, उस्ताद हाजी हुसैन अली नजामानी पार्टी की तरफ से शुक्रिया लाला जी, आपका बड़ी मेहरबानी जी। ये उस्ताद हुसैन अली नजामानी अफसांगढ़ उनके चाहने वाले हैं जी आदल अली, वो ये मैसेज कर रहे थे। मैं तमाम दोस्तों का मशकूर हूँ दोस्तों। उस्ताद हाजी मून गालबन ये पिंडी से हमें देख रहे हैं, ये दोस्तों उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के वो छापदार कमगर कबूतर, जिनका शौक हमने आपको करवाया, आपने इजतमाही तौर पर भी इन कबूतरों का शौक किया, अब मैं आपको अलग अलग जोड़ों में आपको उन कबूतरों का शौक करवा रहा हूँ। बिलाल चीमा जी थैंक यू जी, सेम गोज टू यू, आई आल्सो लव यू जी, बड़ी मेहरबानी मेरे दोस्तों। तो दोस्तों ये उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के, राय बशीर अहमद खरल साहब, राय साहब आप बड़ी देर से आए हैं आज, ये उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के आज बहुत सारे कबूतरों का मैंने आपको, आप लोगों के शौक के लिए आपको शौक करवाया। तो ये उनके वो कमगर, छापदार कमगर कबूतर हैं, जिनका आपको शौक करवाया गया है। इसी तरह दोस्तों और हाजी साहब, ये मैं आपको एक और केज में लेके जा रहा हूं। ये हाजी साहब ये कौन से? ये रामपुरी, इधर आओ। ये हाजी साहब कौन से कबूतरों का आप शौक? रामपुरी कबूतरों का। ये दोस्तों रामपुरी कबूतर हैं हाजी साहब के माशाल्लाह, आप इंशाल्लाह इन कबूतरों को भी देखेंगे, आप महजूज भी होंगे। उमैर अंजम भाई गुजरात पिजन से भी हमें देखा जा रहा है जी। ये उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के रामपुरी कबूतरों का दोस्तों मैं आपको शौक करवा रहा हूँ। पहले मैंने आपको इज्तमाही तौर पे और इसी तरह अलग अलग कबूतरों का शौक भी हाजी साहब ने आपको करवाया। हाउ आर यू? आई एम फाइन जी, थैंक यू। बिलाल चीमा भाई, आप तमाम दोस्तों
मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज माशाल्लाह हमने आपको उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब ऑफ कराची, जो के चेयरमैन है सुप्रीम काउंसिल आल कराची पिजन वेलफेयर एसोसिएशन के, उनकी छत से ये मैं आपको शो करवा रहा हूँ। और आज मुझे ये रोहेल भट्ट जी, इसी तरह सलमान हर, ये तमाम दोस्त अहबाब हमें देख रहे हैं। तो दोस्तों, ये हाजी साहब के रामपुरी कबूतरों का मैं आपको शो करवा रहा हूँ। ये बहुत पुराना कबूतर है हाजी साहब के पास, मैं भी इसे गुज़श्ता कई सालों से हाजी साहब के पास देख रहा हूँ। आप तमाम दोस्तों से आप इतना प्यार करने वाले हैं दोस्तों, मैं बार बार आप दोस्तों से ये गुजारिश कर रहा हूँ कि आप मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि तमाम दोस्त अहबाब जो है वो कराची के इस खूबसूरत और खूबसूरत शौक से वो मुस्तफीद हो सकें। उस्ताद चौधरी खुर्रम जी, सलाम लाला जी, बहुत मेहरबानी जी। अमरा कलां डिंगा से जी, उस्ताद पीर फुआद अजीम साहब की छत से आप देख रहे हैं कि गुज़श्ता 4-5-6 सालों से उस्ताद चौधरी खुर्रम उनकी छत पे बड़ा शानदार शो कर रहे हैं, वो भी हमें देख रहे हैं। इसी तरह आतफ बाजवा हैं, अदील गुज्जर साहब हैं। तो ये दोस्तों आपको उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के रामपुरी कबूतरों का मैं आपको शो करवा रहा हूँ। आप तमाम दोस्त हैं, आपसे ये गुजारिश है कि आप इस मेरी इन वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग ये शौक देख सकें। माशाल्लाह ये हाजी साहब के घर का रामपुरी कबूतर, और ये भी गुज़श्ता तकरीबन 3-4 दहाइयों से हाजी साहब के पास ये स्टाफ मौजूद है। और इसके साथ साथ एक बड़ी तादाद भी है कबूतरों की हाजी साहब के पास। उस्ताद चौधरी खुर्रम जी, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी जी। खुर्रम भाई, कैसा है मौसम, कैसा है गुजरात का डिंगे का मौसम कैसा है? उस दिन हमने सैयद यासर शाह साहब के भी कबूतर सरदार अहमद खान साहब की छत से दिखाए थे। ये उस नर के साथ उसकी मादा है, ये आप देख रहे हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप को इन कबूतरों की छाप, इनकी आँखें, हमने पहले भी आपको एक इज्तमाही शौक भी इन कबूतरों का करवाया है, और अब एक एक जोड़ा करके आपको दिखाया जा रहा है। ये शम्स शहजाद भाई जी, लाला मूसा गुजरात से इनका तल्लक। इसी तरह मोहम्मद एजाज जट, शम्स शहजाद भाई जी, ये हमें डेनमार्क से देख रहे हैं माशाल्लाह, बड़ी मेहरबानी जी। शम्स भाई आप ठीक हैं, आपकी तबीयत ठीक है? तो ये शम्स भाई उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के घर के रामपुरी कबूतर जो हैं, ये मैं आपको वो जोड़ा दिखा रहा हूँ। लाला मूसा में जी, उमैर अंजम है कोई बता रहे हैं कि पंजाब लाला मूसा में, वो कह रहे हैं कि बारिश हो रही है। मोहम्मद सारे साहब भी आए हैं, उमैर उमरान हैं। तो ये दोस्तों आप मेरी स्क्रीन पे जिन कबूतरों को देख रहे हैं, ये उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के घर के रामपुरी कबूतरों का मैं आपको शो करवा रहा हूँ। ये आप गौर से इस कबूतर के कलर को देखें, इसकी आँख को देखें, इनकी छाप देखें आप। ये उसके साथ, इस कबूतर के साथ उसकी मादा आप देख रहे हैं। अगला जोड़ा कौन सा है जी? आई साहब कमंदर ही है।
आगे फिर मैं दोस्तों ये साहब ये कौन से कबूतर हैं? ये भी कमंगर ही हैं जी, कमंगर की फरमाइश ज्यादा आ रही है तो मैं दो जोड़े दिखा देते हैं और भी दो। अच्छा ये दोस्तों आजी साहब ये कह रहे थे कि कमंगर कबूतरों की देखने की फरमाइश ज्यादा थी। ये दूसरा जोड़ा मैं आपको कमंगर कबूतरों का उस्ताद आजी मोहम्मद यूसुफ साहब के घर के कमंगर कबूतर, बड़े पुराने कबूतर। ये आपने दो कलरों में इन कबूतरों को देखा है आजी साहब की छत पे। एक तो ये छापदार हैं, ये आप देख रहे हैं ये छापदार कमंगर कबूतर हैं, और इसी तरह आपने सलेटे हाकी जिनको मैंने लिखा वो कबूतर आपने देखे। ये उनके कमंगर कबूतर उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के घर के कमंगर कबूतरों का मैं आपको शौक करवा रहा हूं। ये शहबाज अमीर जी माशाल्लाह, क्या है शहबाज भाई, ठीक है आप, खैरियत से हैं? सलमान अर्ज साहब थे, मुनीर हुसैन थे, नदीम नाजिम थे। तो ये दोस्तों जिन दोस्तों ने मुझे अभी ज्वाइन किया है उनकी इत्तला के लिए कि मैं इस वक्त चेयरमैन सुप्रीम काउंसिल आल कराची पिजन वेलफेयर एसोसिएशन उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब उनकी छत से आपको उनके कमंगर कबूतरों का शौक करवा रहा हूं। दोस्तों यहाँ हाजी साहब के पास बहुत ज्यादा स्टफ, टैडी कबूतरों की, कमंगर कबूतरों की, रामपुरी कबूतरों की, बांके फिरोजपुरी कबूतरों की, इसी तरह गजनफर मेहर जी माशाल्लाह, क्या हाल है मेहर भाई, आप ठीक हैं, खैरियत से हैं? आप भी मेरी इस वीडियो को शेयर करें गजनफर भाई। ये उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के बड़े लाजवाब और बड़े जबरदस्त कबूतर आपको दिखा रहा हूं, और आज इंशाल्लाह मेरे यूरोप के जितने भी आसफ मजीद साहब जी वो भी मुझे देख रहे हैं, मेरे यूरोप से तल्लक रखने वाले जितने भी मेरे परदेसी भाई हैं, आज इंशाल्लाह शाम को आप जिस तरह के सुबह हमें यूके से अरशद महमूद भाई देख रहे थे, आज शाम इंशाल्लाह आपकी अच्छी गुजरेगी और आपको एक बेहतरीन स्टफ, बेहतरीन नस्लों में आपको कबूतर देखने को मिलेंगे। तो ये उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के कमंगर कबूतरों का आपको शौक करवाया जा रहा है। ये मोहम्मद शहजाद जी, आतफ बाबू माशाल्लाह वो भी हमें देख रहे हैं। इसी तरह दोस्तों उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के शागिर्दों की भी एक कसीर तादाद जो है वो कराची में मौजूद है। गजनफर भाई आप इसको शेयर भी करें इस वीडियो को, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वो इस शौक से मुस्तफीद हो सकें। ये आप इस कबूतर की आंख देखें, ये साथ इसके मादा है इसकी। अगला जोड़ा कौन सा है जी साहब? टैडी। ये पहले भी मैंने दोस्तों आपको टैडी कबूतरों के शौक करवाया है, ये दोबारा मैं आपको हाजी साहब के घर के टैडी ब्रीड के कबूतरों का अब आपको शौक करवा रहा हूँ। ये तोकीर अब्बास हैं जी, उमेर अंजम भाई हैं, शम्स शाह साहब हैं, आतफ बाबू हैं, अहमद खान हैं। तो मेरी तमाम दोस्तों से ये दोस्तों की गुजारिश है कि आप ज्यादा से ज्यादा मेरी इस वीडियो को शेयर भी करें। थैंक यू जी अहमद खान भाई। बस अहमद खान भाई ये मेरा मजमून है और मैं ये कोशिश करता हूँ कि अपने मजमून के हवाले से आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा अच्छे कबूतर जो है वो आपको देखने को मिले। और आज मुझे बड़ी कभी उम्मीद है इंशाल्लाह कि मेरे तमाम दोस्त सहबाब जितने खसूसी तौर पे मेरे जो परदेसी भाई हैं जिनको मैं परदेसी भाइयों के नाम से याद करता हूँ, आज शाम को जिस वक्त वो यूरोप अमेरिका आज शाम को जिस वक्त वो घर में बैठेंगे मेरी वॉल पे देखेंगे तो उन्हें एक बेहतरीन शौक जो है इंशाल्लाह देखने को मिलेगा।
ये टैडी कबूतर जो है हाजी साहब के घर की जो टैडी स्टफ है वो आपको दिखाई जा रही है। पहले हमने आपको ये सरदार रजा असलम साहब जी रावलपिंडी से, सरदार साहब क्या हाल है आपके, आप खैरियत से हैं, इंजॉय कर रहे हैं हाजी साहब के कबूतरों का शौक। ये रट्टो ढेरो ट्रिपलर जी वहां से भी दोस्त साहब आप मुझे देख रहे हैं, माशाल्लाह जी आप दोस्तों की बड़ी मेहरबानी। ये तौकीर अहमद भाई और बहुत सारे दोस्त साहब आप आज सुबह से हमारे साथ हैं, और मैं अपने तमाम दोस्तों से ये गुजारिश करूंगा सरदार रजा असलम साहब आप भी ज़ाहिर है शौक से तलक रखते हैं, तो आप इस वीडियो को भी आप भी शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग दोस्त साहब जो हैं वो उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब का ये शौक देख सकें। तो आइए दोस्तों अगले केज में चलते हैं। हाजी साहब इस केज में अब आप क्या दिखा रहे हैं? ये फिरोजपुरी और बांके, एक पर और भी है ना। अच्छा अच्छा, ये दोस्तों फिरोजपुरी और बांके कबूतरों का मिक्स करके उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब ने ये ब्रीड तैयार की है। ये फरहान जावेद जी वो भी मुझे देख रहे हैं, तनवीर भाई थे, अहमद खान थे, उमैर अंजम भाई, लाला जी अल्लाह आपको लंबी जिंदगी दे, बड़ी मेहरबानी मेरे दोस्त, आप लोगों के मोहब्बत प्यार का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग याद करते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि मेरी सेहत भी जो है गुज़श्ता तकरीबन एक साल से घुटने के आर्जे में मैं मुबतला हूँ, मगर मेरी ये कोशिश रही थी, हाजी साहब के साथ मैंने वादा किया था कि इंशाल्लाह हाजी साहब आपका ये शौक जो है वो लोगों को दिखाएंगे, और आप यकीन करें कि हाजी साहब के प्लाजा की तकरीबन 105 सीढ़ियां इतनी लंबी मुसाफत तय करके हम ऊपर आके आपको ये शौक दिखा रहे हैं, और ये हाजी साहब की बड़ापन है कि आज उन्होंने काफी टाइम हमें सुबह से दिया है, हालांकि तकरीबन 12 बजे के बाद उनकी कारोबारी मसरूफियात होती हैं तारक रोड पे। जैसा कि आप तमाम दोस्तों को मालूम है कि उन्होंने तारक रोड पे अपना एक नया सेटअप जो है फेमस नागरा के नाम से उन्होंने शुरू किया है। तो ये बांके और फिरोजपुरियों का क्रॉस जो है ये आपको दिखाया जा रहा है, ये जो कबूतर आप देख रहे हैं ये दोनों नर और मादा आपको दिखा रहा हूं मैं। यासम मैर जी, नसीम, इसी तरह इमरान इकराम और फरहान मैर जी, माशाल्लाह क्या हाल है फरहान जी, ठीक हो, खैरियत है। ये दोस्तों उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब के आप वो बांके और फिरोजपुरियों का उन्होंने मिलाप करके ये कबूतर जो है ये बनाए हैं, ये आप देख रहे हैं। और हाजी साहब बहुत हो गया। अच्छा हाजी साहब आप खुश हुए हैं? नहीं लाला जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इधर आओ ही रे, इतना टाइम से हीरा भाई नीचे गए जरा। अच्छा। आप दोनों आ जाओ सर। ये दोस्तों हाजी साहब के साथ मैं समझता हूँ कि इन लोगों का भी हाजी साहब के शौक में एक बड़ा अमल दखल है। ये हाजी साहब क्या नाम है, क्या नाम है आपका? मेरा हाजी दिलदार। हाजी दिलदार कहाँ से हैं आप? नवाब शाह सिंह से इनका तल्लक है, और हाजी साहब के कबूतरों की देखभाल का सिलसिला इन्हीं के सुपुर्द है। आपका नाम? मुख्तियार अली। मुख्तियार अली, आप भी सिंध से हैं जी? आप भी काफी अरसा से हाजी साहब के पास जी? तो माशाल्लाह दोस्तों आज आपको हाजी साहब का बड़ा खूबसूरत और बड़ा खूबसूरत शौक जो है वो देखने को मिला है। तो मैं उस्ताद हाजी मोहम्मद यूसुफ साहब का शुक्रिया अदा करते हुए कि आज उन्होंने एक दफ़ा फिर लाला जी को खिदमत का मौका दिया और हम आपको उनकी स्टफ़ दिखाने में कामयाब रहे, और मुझे बड़ी कभी उम्मीद है कि आज मेरे तमाम दोस्त अहबाब खसूसी तौर पर परदेसी जो मेरे भाई हैं इंशाल्लाह आज शाम को जिस वक्त वो उठेंगे तो उन्हें एक बेहतरीन शौक जो है मेरी वाल पे देखने को मिलेगा।
تو دوستو استاد حاجی محمد یوسف صاحب کے ہمراہ ان کی چھت ناگن چورنگی سے لالا جی کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ادھر آؤ، ادھر آؤ، پیچھے آؤ، ادھر آؤ، ادھر آؤ، ادھر آؤ، پیچھے آؤ نا، پیچھے آؤ، ادھر پیچھے، بیچ میں سے سر نکالو. یہاں یہ دوستو اکبر بھائی نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. یہ ڈیرے پہ تمام آنے والے مہمانوں کا وہ خیال رکھتے ہیں. تو دوستو لالا جی کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ اس کے ساتھ ساتھ آپ تمام دوستوں کی آگاہی کے لیے کہ آل کراچی پیجن ویلفیئر ایسوسی ایشن کی زیر نگرانی 23 فروری 2020 کو کراچی میں ایک بڑی شاندار بڑی پروقار تقریب تقسیم انعامات رکھی گئی ہے، جس میں دونوں کبوتروں کے شوق کا، جس میں پٹی والا ہے کبوتروں کا اور اسی طرح قابلی کبوتروں کی تقریب تقسیم انعامات ہوگی، اور آپ کو ایک چھت کے نیچے پورے پاکستان سے بلکہ باہر سے بھی لوگ انشاءاللہ اس تقریب میں آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. تو میں آپ دوستوں کی دعاؤں کے ساتھ استاد حاجی محمد یوسف آف کراچی ان کے ڈیرے سے، ان کی چھت سے اجازت چاہوں گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ